ये मेरी 100 साल की मेहनत है। द रोबोट जग्गा। भाई रोबोट बनाया 100 साल मेहनत आई करके। एम रोबोट, माय नेम इज जग्गा 323। हेलो सर जग्गा रोबोट। सर आप इसे टेस्ट के लिए स्कूल में ले जाइए और किसी को पता न लगे कि ये रोबोट है। ठीक है चलो। ओके स्टार्ट हो गया है ओके। भाई। तो बच्चों ये हमारी क्लास का नया नया स्टूडेंट है। जाओ बेटा बैठ जाओ। चलो रे बताओ अकबर कौन था? सर अकबर तो ऋतिक रोशन था। अबे साले क्या ऋतिक रोशन था? सर अकबर एक मुगल साम्राज्य का महान राजा था। उसने हमारे भारत देश पर 1500 से 1600 साल तक राज किया था। अरे वाह यार। ये ले, थक गया होगा, पानी पी ले। मैं पानी नहीं पीता। ला मुझे दे। उसके ऊपर गिर गया देखो। अबे पानी को डाल दिया उस पे। अबे वो रोबोट है। यार अब क्या होगा? उसको मार रहा है। अबे क्या हो गया रे, देखो। पागल हो गया है रोबोट। खत्म। अरे भाई